तो भाइयों अभी मैं कॉल करने जा रहा हूँ मासी को। अगर तुमने सारे लाफ्टर शेफ वालों से बात करी थी, पर हमारे एक भाई रह गए थे यार, एलविश भाई, ठीक है, वो मासी के साथ है। तो अभी पैकअप वगैरह हुआ तो मासी कहती मेरे को कॉल कर। अभी सब फ्री हुए, ठीक है, पैकअप वगैरह हुआ, सब जल्दी जल्दी में है। तो मैं अभी फटाफट मासी को कॉल करता हूँ और उनके साथ है वो यार। एलविश किधर है? एलविश रिव्यूज बना। अरे हेलो, हाँ व्यूज बढ़ाओ भाई, लड़के के जोन सा भी है भाई। कैसे हो? कितने लोग देख रहे हैं, इनको सब्सक्राइब करो, लाइक करो और एंजॉय करो। ओ भाई